यह भाई हमारे पास i10 ग्रैंड, ये आई हमारे पास में ब्लोअर आवाज़ कर रहा है इसका। ये हमने डैशबोर्ड का कोल्ड टॉप खोल दिया है और ये फिल्टर, ये है फिल्टर, इसका फिल्टर हटा दिया। फिल्टर थोड़ा गंदा था, धो दिया। आपको सबसे यूनिक तरीका बता रहा हूँ इसको निकालने का। ब्लोअर में है कागज़ इसके, ये कोई तार वगैरह, बिल्डिंग की तार या एल्युमिनियम की तार मिल जाए आपको, सबसे अच्छा तरीका है। ब्लोअर बहुत लेट खुलता है इसका, सबसे अच्छा तरीका है बिना ब्लोअर खोले सफाई करने का। ये आ गया कागज बाहर, ये था कागज इसके अंदर। अब देखो ठीक है, कोई आवाज़ नहीं है, ब्लोअर भी सही नहीं है। बड़ा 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 आवाज़ आ रही थी, अब कोई आवाज़ नहीं बिल्कुल भी। मैंने गाड़ी बंद कर दी। अगली वीडियो के साथ इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे जल्दी, इंशाल्लाह। बताओ आप लोगों सभी को, भाइयों को।